तेजस्वी यादव मंच पर खड़े होते हैं। सामने हजारों की संख्या में लोगों की भीड़ थी और उस भीड़ से एक व्यक्ति ने अचानक एक भेड़ को लेकर और तेजस्वी यादव के पास मंच पर आ जाता है। फिर क्या था, तेजस्वी यादव अपने हाथ से उस भेड़ के सर को सहलाने लगते हैं। फिर बड़े ही प्यार से तेजस्वी यादव उस भेड़ के रस्सी को पकड़कर आगे की तरफ, जो हजारों की संख्या में भीड़ थी, उसके तरफ तेजस्वी यादव वहां पहुंच जाते हैं। फिर जो सामने हजारों की संख्या में लोग थे, सभी लोगों की तालियों की गड़गड़ाहट से तेजस्वी यादव के जिंदाबाद का नारा लगने लगता है। दरअसल सामने जो हजारों की संख्या में लोग थे, वह पाल समाज के लोग थे और पाल समाज सम्मेलन में तेजस्वी यादव वहां मंच से संबोधित कर रहे थे और भेड़ लेकर तेजस्वी यादव ने इस बात का संकेत दिया कि पाल समाज के साथ तेजस्वी यादव हैं। पाल समाज के साथ पूरा महागठबंधन खड़ा है। दरअसल अब इस वीडियो के बाद लोग कमेंट कर रहे हैं कि तेजस्वी भाई एक्के गो दिल है, कितना बार जीतिएगा। कभी तेजस्वी यादव मंच पर पासी सम्मेलन में लबनी, पासी, हंसुली लेकर मंच पर दिखाई देते हैं। तेजस्वी यादव को भी किसान के साथ गोभी के खेत में दिखाई देते हैं, कभी फूल के खेत में, कभी आलू के खेत में। और मंच पर तेजस्वी यादव जब ताड़ी लबनी के साथ हो या फिर भेड़ के साथ हो तो माहौल तो बनेगा ही। अब बिहारी हैं तेजस्वी यादव और बिहारी कमेंट में कहाँ पीछे हटता है। तेजस्वी यादव को उनके चाहने वाले लिख रहे हैं कि तेजस्वी भैया एक्के गो दिल है, कितना बार जीतिएगा। कोई कह रहा है कि नेता हो तो तेजस्वी यादव जैसा हो, वरना ना हो। बिहार में तेजस्वी यादव का जलवा कुछ इस कदर है कि मानो किसी फिल्म सितारा से तेजस्वी कम नहीं हो। तेजस्वी यादव जहां भी जाते हैं, हजारों की संख्या में लोगों की भीड़ पहुंच जाती है। तेजस्वी जहां भी जाते हैं, बच्चे, बुजुर्ग, नौजवान, महिलाएं सब तेजस्वी यादव के साथ दिखाई देते हैं। और 2020 के मुकाबले 2025 में तेजस्वी यादव का जनादेश काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, तो चर्चा तो भाई तेजस्वी का होगा। और इस खास मौके पर जब पाल समाज सम्मेलन था, हाथ में रस्सी, भेड़ को लेकर तेजस्वी जब मंच की ओर बढ़े तो फिर माहौल और पूरा वहाँ पर मिजाज बदल गया। बहरहाल आप क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में राय जरूर दीजिएगा। बिहार 104 आप देख रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।